यहाँ 10 कैनन्स हैं और इस गेम के लिए मैंने पूरे 20 सिटी में 10 कैनन बॉल्स छुपाए हैं। वो कैनन बॉल्स ढूंढने वाले 10 कंटेस्टेंट्स उस 18 लाख के आइलैंड के लिए कंपीट करेंगे। गो! ओह माय गुडनेस! फायर! ओह माय गॉड! 8 कैनन बॉल्स मिल चुके हैं। अब सिर्फ 2 स्पॉट्स बचे हैं। नहीं, अब वक्त है एक क्लू का। वो आखिरी 2 कैनन बॉल्स रेत में हैं। देखो सब भागते हुए